हेलो हेलो फ्रेंड्स। तो और एक ये साकुहाची का काम भी मेरा ख़त्म हुआ जस्ट। ये बेस्ट साकुहाची है और ये ऋषभ का है। ये साकुहाची का मेन चीज़ जो होता है वो देखिए ना, माउथ पीस में ये जो हॉर्न से बनाया हुआ ये माउथ पीस होता है, बहुत ही डिफ़िकल्ट। और ये साकुहाची है। ऐसा तो 4 होल एंड 1 थंब होल होता है ऐसा। तो ये साकुहाची ये डी शार्प का है। ये बी बी बेस, इसका साउंड थोड़ा बेस साउंड होता है। तो मैं ये डी शार्प का जो साकुहाची है इसको थोड़ा बजा के देखता हूँ कैसा होता है।